Hero, being one of the largest manufacturer of bicycles in India, has troubled the market again. Earlier, they used to manufacture bicycles for teens and for workmen. But now with the changing market needs, they stepped into the electric bicycle market. They didn't just step in, they are actually leading it. Where each and every electric bicycle manufacturer is fighting with their increasing costs, Hero smartly comes up with their affordable pricing, and that's what attracts most Indian buyers. Let's talk about the bicycle. Well, obviously you know कि Electro जो series आई है Hero की तरफ से, वो सिर्फ electric bicycle बनाते हैं. You can call this as an urban commute bicycle, which also has electric assist. Talking about the frame of the bicycle, इसमें aluminum alloy 6061 आता है. So this makes it very lightweight. अगर इलेक्ट्रिक बाइक की बात करें तो इसका वेट जो है सिर्फ 25 kgs है. नॉर्मल अगर आप फैट बाइक जो हेवी फैट बाइक्स होते हैं उनका वेट अराउंड होता है 22 kgs, एंड अगर उसमें इलेक्ट्रिक पावर डाल दी जाती है तो वो अराउंड 30 to 35 kgs हो जाती है, एंड दैट इज रियली हाई वेट. यू माइट बी नोटिसिंग मैं बिल्कुल भी स्वेट नहीं कर रहा हूँ इवन दो इतना हॉट है वेदर. द रीजन बिहाइंड दिस कि इसमें इलेक्ट्रिक मोटर आती है. कंबाइंड विद दोस 27.5 टायर्स आप इसको आराम से सिटी में राइड कर सकते हैं. अर्बन कम्यूट के लिए तो परफेक्ट व्हीकल बनी जाती है. एक और चीज आप नोटिस कर सकते हैं, दिस इज अ हाइब्रिड बाइक. हाइब्रिड का मतलब ये नहीं होता कि इलेक्ट्रिक बाइक है उसको हम कहते हैं ई बाइक. हाइब्रिड का मतलब ये होता है जो बाइसाइकिल टर्म्स में कि आपके जो टायर्स हैं दे आर मेंट फॉर रोड एंड आल्सो लाइट ऑफ रोड. यस, ऑब्वियसली रोड पे तो बहुत इजीली चल जाती है, लेकिन लाइट ऑफ रोड ट्रेल्स भी आप इस पे कर सकते हैं एंड आपको कोई भी इश्यूज नहीं आएंगे. इवन तो आपको फ्रंट में 100 mm का सस्पेंशन भी मिलता है. नाउ इन द सस्पेंशन यू आल्सो गेट द लॉकआउट. अगर आप रोड पे राइडिंग कर रहे हैं आप इसको आराम से लॉक कर सकते हैं एंड देन आपकी जो एनर्जी है वो रिजर्व हो जाएगी. अगर आप इसको अनलॉक कर देंगे तो इसका सस्पेंशन वर्क करना स्टार्ट कर देगा एंड थोड़े से जो पॉट होल्स हैं उसको भी एब्जॉर्ब कर लेगा. व्हाइल यू आर राइडिंग ऑन द रोड आपको थोड़ी सी सेफ्टी की जरूरत पड़ती है, एंड सेफ्टी के लिए इस बाइसाइकिल में आपको फ्रंट एंड बैक डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं. फ्रंट का जो हब है उसमें आपको क्विक रिलीज भी मिलता है. अगर आपको अपनी साइकिल जो है गाड़ी के अंदर डालनी है, इसको हम सबको टायर को खोलना है तो आप वो भी कर सकते हैं. पीछे आपको नट एक्सेस मिलते हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि वायर भी रन हो रही है इलेक्ट्रिक मोटर के लिए. इसकी जो पीछे की मोटर है वो हब मोटर है एंड इसको पावर करने के लिए यहाँ पर आपको वायरिंग दी गई है. ऑल्सो टॉकिंग अबाउट द सेफ्टी, आपको फ्रंट में एक लाइट भी मिलती है जिसको स्विच ऑन करने के लिए आपको सिर्फ ये वाला बटन प्रेस करना पड़ता है, एंड इसको ऑन ऑफ करने के लिए आपको फ्रंट पे एक डायल भी मिलता है. तो 2 बटन दी गई इसको कंट्रोल करने के लिए. एक और चीज़ जो मुझे इस लाइट की बहुत ज़्यादा पसंद आई कि ये लाइट है वो लो बीम लाइट है. तो पीपल माइट बी थिंकिंग यार हाई बीम होनी चाहिए थी, लाइट ज़्यादा होनी चाहिए थी. लेट मी टेल यू वन थिंग, लो बीम लाइट्स बेटर होती हैं. उनका आउटपुट होता है वो उतना ही होता है, लेकिन वो किसी को भी क्लियर नहीं देती है. Well, the biggest point of this bicycle कि इसमें काफ़ी ज़्यादा वारंटीज आती है, and I have the manual with me. अगर मैं इसमें वारंटी पढ़ के बताऊँ आपको तो उसमें फ्रेम एंड अलॉय रिम्स में 24 मंथ की वारंटी मिलती है, फ्रंट फॉक में 24 मंथ्स, बाइसाइकिल पार्ट्स में 18 मंथ्स, एंड और भी आप वारंटी देख सकते हैं. इवन चार्जर की वारंटी मिलती है आपको एंड बैटरी की वारंटी भी मिलती है. तो दैट इज़ काइंड ऑफ अ बिगेस्ट पॉइंट. लेकिन थोड़ी सी डिसएडवांटेज भी है साइकिल के बारे में. अगर आप फ्रंट में देखेंगे जो आपके ब्रेक रिवर्स हैं उसमें ऑटो कट ऑफ नहीं आता है, लेकिन उसको कॉम्पनसेट करने के लिए हीरो ने एक बटन दिया है जिससे आपको जो थ्रॉटल है वो कट ऑफ हो जाता है. लेट्स टॉक अबाउट द बैटरी एंड द मोटर. इसमें आपको 36 वोल्ट की बैटरी मिलती है जो कि लिथियम आयन है. व्हेन यू आर ऑन द थ्रॉटल मोड तो आपको 25 किलोमीटर की रेंज मिलती है, एंड अगर पेडल असिस्ट मोड पे है तो आपको 30 किलोमीटर की रेंज मिलती है. द कैपेसिटी ऑफ द बैटरी इज 5.8 Ah, एंड दैट्स व्हाई आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी नीटली ये फ्रेम के अंदर आ गई है. अब जनरली कभी भी इलेक्ट्रिक बाइक्स देखेंगे तो यहाँ पे अलग से एक माउंट बना होता है. ये फ्रेम पे तो आपकी बाइसाइकिल की बैटरी थोड़ी सी पॉप आउट करती है, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसका फ्रेम है काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, एंड कई बार लोगों को पता भी लगता है कि इलेक्ट्रिक साइकिल है. ना अगर इंडियन लॉ के हिसाब से आपको विदाउट लाइसेंस अपनी साइकिल चलानी है तो 250 वॉट की आपको लिमिट रखनी पड़ेगी, एंड इसकी स्पीड भी इलेक्ट्रॉनिकली लिमिटेड है 25 किलोमीटर/आवर से. बट अगर आप पेडल करेंगे तो आपकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा हाई पहुंच सकती है. डाउनहिल पर 40 to 45 किलोमीटर आप इजीली पहुंच सकते हैं इसमें. लेट मी जस्ट टॉक अबाउट द मोड्स ऑन दिस बाइसाइकिल. अब इस बटन को जैसे ही ऑन करेंगे साइकिल ऑन हो जाएगी. अब यहाँ पे देख सकते हैं इसकी बैटरी पावर भी इंडिकेट होती है 25%, 50%, 75% या फुल. आपको सेफ्टी स्विच हमेशा ऑन करके रखना पड़ेगा. सेफ्टी स्विच मैंने ऑन कर लिया है, एंड अगर किसी भी मोड पे आप थ्रॉटल देते हैं तो अब ये देखेंगे आपको जो टायर है वो मूव करना स्टार्ट कर देता है. ना उसमें थोड़े पेडल असिस्ट मोड भी आते हैं. अगर आप क्रैंक पे देखेंगे तो उसमें थोड़े से मैग्नेट्स लगे हुए हैं. फर्स्ट मोड है लो मोड. अगर आप इसको थोड़ा सा भी मूव करेंगे पेडल्स को
आप देखेंगे अपना भी एक मोड किक हो जाती है, आपके टायर्स हैं वो वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं। सेकंड मोड में जाएंगे, जो मीडियम मोड है उसमें स्पीड थोड़ी सी इंक्रीज हो जाएगी एंड थोड़ी सी करंट आ जाएगी मोटर के अंदर। हाईएस्ट लेवल पे आप 25 की स्पीड आराम से ले सकते हैं। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिकली लिमिटेड हो जाती है ऑब्वियसली। On certain days you want to push yourself, so you can turn off the smart mode and switch on the sweat mode. अगर हम रूल्स की बात करेंगे तो इलेक्ट्रिक साइकिल में आपको हेलमेट पहनना जरूरी नहीं होता है, ये तब भी हीरो इलेक्ट्रो अर्जेस यू टू बी सेफ ऑन द रोड। एंड यस, आपको रेड लाइट भी फॉलो करनी चाहिए, सारे ट्रैफिक रूल्स भी फॉलो करने चाहिए। इवन दो मैं थोड़ा सा रफ राइडिंग करता हूँ, यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे स्टंट्स के बारे में कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, लेकिन तब भी आई एम गोना जस्ट चेक आउट कि साइकिल पे तो स्टंट्स हो पाते हैं कि नहीं हो पाते। लेट्स ट्राई आउट द फर्स्ट स्टंट, द व्हीली, एंड यस इट कैन। स्टॉपी अगर ट्राई करेंगे इसी साइकिल के ऊपर, स्टॉपी भी हो पा रही है, इवन उतनी पावरफुल ब्रेक मुझे नहीं लगी, शायद सेटिंग की दिक्कत है थोड़ी सी इसके अंदर। इलेक्ट्रिक साइकिल्स जो होती हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट होती है एंड उससे बनी हॉप बिल्कुल भी नहीं हो पाती है। तभी हम इस पर ट्राई करेंगे कि बनी हॉप हो पाती है कि नहीं। एंड यस, सब कुछ हो सकता है इस साइकिल के अंदर, बिकॉज इट्स टिपिकली अ लाइट वेट साइकिल। %80 of the urban two-wheeler commute is under 5 kilometers, and that makes it the perfect vehicle जिसे आप अपनी इलेक्ट्रिक साइकिल राइड कर सकते हैं ऑफिस तक, एंड आपको बिल्कुल भी स्वेटिंग नहीं होगी, बहुत ही लाइट स्वेटिंग होगी बिकॉज में इलेक्ट्रिक असिस्ट आता है। लेट्स टॉक अबाउट द अदर फीचर्स ऑफ दिस बाइक। इसकी जो सीट है दैट इज इलेक्ट्रो ब्रांडेड एंड इज काइंड ऑफ कंफर्टेबल ऑन सिटी रोड्स। यू ऑल्सो गेट नेको थ्रेडलेस स्टेम एंड उस पर आपको स्पर की मार्किंग भी दिखेगी। तो स्पर इज अ टेक्नोलॉजी दैट हीरो इलेक्ट्रो केम अप विद देयर इलेक्ट्रिक बाइसाइकिल्स। अगर आप गेयर्स देखेंगे तो आपको शिमानो टूनी के मिलते हैं। शिमानो टूनी बीइंग अ बेसिक डिरेलियर, लेकिन इस साइकिल के प्राइस को जस्टिफाई करता है जस्ट बिकॉज आपकी जो बैटरी है वो यहाँ पर इंटीग्रेटेड है इस ट्यूब के ऊपर, इसलिए आपको यहाँ पर बॉटल होल्डर मिलता है। टॉकिंग अबाउट द क्रैंक्स, आपको यहाँ पे पेडल असिस्ट के सेंसर्स भी मिलते हैं एंड जो ब्रांड है दैट इज प्रो व्हील। ना उसका जो साइज है बहुत ही ज्यादा बड़ा है एंड दैट मींस अगर फ्रंट के क्रैंक का जो साइज है बहुत ही ज्यादा बड़ा होता है तो अपहिल जाने में आपको हमेशा दिक्कत आती है। इवन तो हाईएस्ट स्पीड्स के लिए ये ज्यादा स्टेबल रहता है, इसलिए आई थॉट कि इसको टेस्ट किया जाए। राइट नाउ आई एम स्टैंडिंग एट द फुट ओवर ब्रिज एंड आप देख सकते हैं इसकी एलिवेशन काफी ज्यादा हाई है। अगर आप नॉर्मल साइकिल यहाँ पे जाते हैं तो आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्टी आती है, अगर आप पैदल भी यहाँ से जाते हैं तो भी आपको काफी हाई लगता है। तो लेट्स टेस्ट आउट कि ये वाला जो इलेक्ट्रिक मोड है ये पावरफुल है कि नहीं, कि डायरेक्ट इस वाले एंगल से आपको ऊपर ले जा सकती है कि नहीं। आई वोंट पेडल, मैं अपना पेडल रेसिस बंद कर देता हूँ, सिर्फ थ्रॉटल पे देखता हूँ कि चलता है कि नहीं। फुल थ्रॉटल एंड यू कैन सी ओवर हियर इसके मोड बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड आराम से आपको पिकअप करती है, तो ऐसा कोई इश्यू नहीं आता है आपको। यू डू हैव एडजस्टेबल सीट, तो आपके जो फैमिली मेंबर्स है, कोई भी फैमिली मेंबर है वो आराम से इसको राइड कर सकता है। नाउ द मेन थिंग, आपको लगेगा प्राइस क्या है इस साइकिल का। अगर आप अलग साइकिल देखेंगे, मेरे चैनल पे मैंने कई बार रिव्यू भी करी हुई इलेक्ट्रिक साइकिल्स, वो 60,000, 70,000, 80,000 भी आराम से क्रॉस कर जाती है। वेल इसका प्राइस सिर्फ 30,000 है। इलेक्ट्रिक बाइक का प्राइस एक नॉर्मल साइकिल के प्राइस को मैच कर रहा है। अगर हम नॉर्मल ग्रुप राइडिंग वाली साइकिल्स देखेंगे उनका जो प्राइस होता है वो 40,000 के अराउंड ही होता है एंड इसमें इलेक्ट्रिक असिस्ट नहीं आता। इसमें इलेक्ट्रिक मोटर आती है, लिथियम आयन बैटरी आती है एंड आई डोंट नो हाउ, आई थिंक इट इज डेफिनेटली अंडर प्राइस। मैं इसको अफोर्डेबल भी नहीं बोलूंगा, मैं इसको अंडर प्राइस बोलूंगा। तो फिलहाल हमारी ओवरेज जो है वो पंचर हो चुके हैं, उसको टो कर रहा हूँ साइकिल से। देयर आर सर्टेन स्टाइल्स इन विच यू कैन राइड दिस बाइसाइकिल। फर्स्ट स्टाइल ये हुआ कि आप इसे बैठे एंड चले गए, एंड सेकंड स्टाइल अरे अंकल ब्रेक नहीं है, अंकल ब्रेक नहीं है। Well, thanks for watching this video guys। ये मेरा रिव्यू था हीरो इलेक्ट्रो टाउन मास्टर के बारे में। अगर आप चाहते हैं मैं और भी ऐसी साइकिल्स का रिव्यू करूं, जैसे हीरो इलेक्ट्रो की अलग अलग सीरीज आती हैं, कई इससे चीप होती हैं, कई इससे बेटर क्वालिटी होती हैं, तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। बाय द वे आप इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं अपनी लेटेस्ट चीजें बताता रहता हूँ। अगर आपको ऐसी और भी वीडियोस देखनी है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। दिस फैटबैक साइनिंग ऑफ। ओ शिट, कैमरा तो लेना ही भूल गया।